तानिया, स्नैक्स में क्या है? आज स्नैक्स में मैंने देखिए ये चिकन सूप बनाया है। ये देखिए मैंने इसमें गाजर, कैप्सिकम, हरा प्याज, धनिया पत्ता और चिल्ली फ्लेक्स, ऑर्गेनो सब मिला के दिया है और ये बहुत ही टेस्टी बना है। देखिए बढ़िया घी में मैंने छौंक लगाया है लहसुन देकर, इसको बॉईल करके। ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है देखने में, खाने में भी बहुत टेस्टी है। ये सूप पीने में आप लोग भी बनाएं और बच्चों को दें।